नदी किनारे से सेबों से भरी नाव गुजरी। एक सेब पानी में गिरकर किनारे आ लगा। रात को हल्की बारिश हुई। सुबह गीली मिट्टी से एक छोटा अंकुर बाहर आया। तेज धूप और सूखी हवा में पौधा मुरझाने लगा। तभी रोज एक छोटी चिड़िया आती और अपनी चोंच से पानी की बूंदें गिरा देती। समय बीतता गया। पौधा बड़ा होकर सेबों से लदा पेड़ बन गया। चिड़िया खुशी से फलों को निहारती। एक दिन पेड़ काट दिया गया। चिड़िया उदास होकर चुप बैठ गई, क्योंकि किसी ने थैंक यू नहीं कहा, लाइक सब्सक्राइब नहीं।